तो कैसे हैं आप लोग? जिंदगी अब बनेगी बंजर। Let's go. Spent all my life holding all of it closely. I played it innocent, a feel of discontent. I'm finally facing it all, fearless. गोविंद, चिल्लाओ मत। मैदान में खुले शेर का सामना करोगे, तुम्हारे मर्द होने की गलतफहमी दूर हो जाएगी। जान लेने 9 मिलीमीटर की गोली नहीं, 56 इंच का जिगरा चाहिए। तू बदमाश, गैंगस्टर, एरिया का डॉन होगा, मारे घंटा फर्क नहीं पड़ता। हो जाता है कभी कभार। Excellent work. मेरे हिसाब से 100% तुम मुंबई आओ। अगर अपनी दोस्ती पर कभी तुम्हें शक हो जाए ना, तो ये लाइन जरूर बोलकर देख लेना, मेरी लड़ाई हो गई है। क्या आपके बंदूक में गोली है? नहीं है, तभी तो ऐसे पड़ा हूँ। तब ये लीजिए गोली। Impressive. पहचान ही तो बनानी है ना सब, और शहर में करना ही क्या है? अरे भाई पंकु, प्लीज दोबारा मुझे ओम दे दे। तेरा बाप यहाँ छोड़कर गया था कि तेरी माँ? रिस्पेक्ट योर एल्डर्स। वाले हमारा फ्री फायर में बैन हुआ, फ्री फायर वाले पबजी उधर जाते तो तुम्हारा चिकन डिनर करना मुश्किल हो जाता। बाप को भेज, तेरे बस की बात नहीं। हाँ एक्स्ट्रा या यूज कर रहा भाई तुझे? एक्स्ट्रा मेरे पास आधा ले ले भाई। दे दे यार, धन्यवाद भाई यार, थैंक यू। भी वायरल हो जाती है, चलते चलते बना देती हैं तो भी वायरल हो जाती है, और अगर कुछ नहीं भी करती हैं तब भी वायरल हो जाती है। लड़कों से क्या दुश्मनी है, पटरियों पे आ जाएं, कट जाएं, मर जाएं 2 टुकड़े में, तब करोगे। बंदा तब दे जिगल कर करके मारो उसको। Let's go. एक कहानी है जो सबको सुनानी है, चलने वालों की तो रूह भी जलानी है। एक कहानी है जो सबको सुनानी है, इनकी भूख भी तो मैंने ही मिटानी है। एक कहानी है जो सबको सुनानी है।